A very good morning to all my dear friends, law aspirants. I welcome each and every one of you to our daily newspaper reading session in which we discuss the important current affairs. And the day today is Thursday. It's the 25th of March. I hope you have been enjoying and you have been regular to these newspaper reading sessions. Let's begin our day on a very productive note, friends. Please do mark your attendance. In the meantime, let me quickly take you through this. Just 80 days are left. Yes, friends, 80 days are left for the Common Law Admission Test, which is scheduled to be held on 13th June this year. It is a Sunday, and on this very Sunday, it would be decided whether or not you will be going to study in one of the top 22 national law universities of India or not. Friends, मेरे को पूरा पूरा यकीन है कि मेरे सारे students टॉप की NLUs में जाएंगे. ना सिर्फ ये 22 NLUs में से किसी एक में एडमिशन लेंगे, बट फ्रेंड्स टॉप 5 के अंदर लेंगे डेफिनेटली एडमिशन. करना क्या है ये एडमिशन लेने के लिए? क्लैट का पेपर क्रैक करना है, जिसके लिए फ्रेंड्स प्लस की सब्सक्रिप्शन ले लीजिए अभी के अभी. दिस इज द राइट टाइम, गो फॉर द किल. दिस इज द राइट टाइम जब आपको एकदम पेपर एग्जाम बाउंड फोकस स्टडी करने का टाइम है, एंड प्लस सब्सक्रिप्शन इज योर बेस्ट साथी इस वाली तैयारी के अंदर. फ्रेंड्स यूज माई कोड निकलाइफ NIKLIVE so that you can get 10% straight away discount on this very reasonably priced plus subscription. NIKLIVE is my code. Friends, my name is Nikhil Katyal. I am a lawyer. I have done 5-year law from the very renowned, the very prestigious, and the fourth best law school in India, National Law University, Jodhpur. I reached here by cracking the Common Law Admission Test. In my very first attempt, I secured All India rank 373. If I can do it, each and every one of you too can do it and crack CLAT. Go and study in one of the best law schools of India for sure. Friends, syllabus is pretty vast. Time is quite limited. Board ke exams hain, new pattern hai, 5 plus subjects hain. Aur इस सब के बीच के अंदर बहुत सारे बच्चों को घबराहट होनी शुरू हो जाती है, टेंशन होनी शुरू हो जाती है. फ्रेंड्स टेंशन जितनी लोगे उतनी फील होगी, इसलिए टेंशन वगैरह लेनी बंद करो, रिलैक्स फील करो, टेक अ डीप ब्रेथ एंड स्टार्ट योर प्रेपरेशन. क्या करना शुरू करो? कर्म करना शुरू करो, एक्शन लेना शुरू करो, एंड टेक मैसिव डिटर्मिंड एक्शन बाय टेकिंग द प्लस सब्सक्रिप्शन टुडे. NIKLIVE इज माई कोड. इस कोड को यूज करते ही यू विल बिकम, मेरे को इंटीमेशन आ जाएगी दैट सो एंड सो स्टूडेंट हैज टेकन प्लस सब्सक्रिप्शन, एंड फ्रेंड्स यू विल गेट प्लस सब्सक्रिप्शन जो आपकी ए टू जेड तैयारी करवाएगी सारे कंपोनेंट्स की. एक्सक्लूसिव क्लैट बैचेस चल रहे हैं इसके ऊपर, साथ ही साथ सारे लॉ एंट्रेंस टेस्ट के ऊपर अलग अलग कोर्सेज चल रहे हैं, चाहे वो AILET हो चाहे वो बाकी कोर्सेज हो. प्लीज मेक श्योर दैट यू टेक द प्लस सब्सक्रिप्शन. चैंपियनशिप मॉक्स भी हो रहे हैं फ्रेंड्स, फ्री ऑफ कॉस्ट है. यू जस्ट हैव टू यूज माई कोड निकलाइव NIKLIVE. 150 questions latest pattern के हिसाब से होता है, and very exciting prizes to be won. अगर आपका rank आता है तो please ये tests का latest schedule देख लीजिए. इस Sunday को हुआ था सुबह 10 बजे, इस Sunday को दोबारा होगा 28 मार्च को. Please देख लेना friends, इसका time note कर लेना. 6 PM onwards ना sectional test series होती है, 30 minutes के test होते हैं, Monday to Friday होते हैं, इसका भी please schedule note कर लीजिए. Tuesday को GK का होता है, please make sure that you do write these tests. Free of cost and they will improve your test taking time, your vocab, your reading speed. You will be able to identify your strengths and weaknesses and get acquainted with the latest pattern. Monday English, Tuesday GK, Wednesday it is logical, Thursday legal, and Friday quants ka test hota hai. Detailed analysis hota hai after each and every test. Please An Academy ke upar latest schedule check karte raha kijiye. Thus ke friends, itne sare fayde hain. Ye क्विंटेसेंशियल सब्सक्रिप्शन है, पर्टिनेंट है अगर आप तैयारी करना चाहते हैं जेन्युइनली. ए टू जेड कवरेज होएगी इसके अंदर सारे के सारे पांचों कंपोनेंट्स की. आपको साथ ही साथ मल्टीपल कोर्सेज मिल जाते हैं, स्टडी मटेरियल मिल जाता है, और बहुत इंपॉर्टेंट है लाइव क्लासेस बाय इंडियाज टॉप एंड द बेस्ट एजुकेटर्स हु आर देमसेल्व्स टॉपर्स एंड NLU ग्रेजुएट्स जस्ट लाइक मी. एवरी थर्ड और फोर्थ प्लस कोर्स क्लास इज अ डाउट क्लियरिंग सेशन, तो बहुत ही अच्छे से समझाया जाता है सब कुछ प्लस के कोर्सेज में. स्ट्रक्चर्ड वे ऑफ टीचिंग होता है फ्रेंड्स, और बहुत इंपॉर्टेंट एक फीचर है लाइव टेस्ट सीरीज और मॉक्स दे सकते हो आप बहुत सारा, एंड प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, ऑलवेज रिमेंबर दैट. प्लस की सब्सक्रिप्शन बहुत रीजनेबली प्राइस्ड है, और साथ ही साथ फ्रेंड्स जो मेरा कोड है निकलाइव, इसे यूज करते ही आपको एक्स्ट्रा 10% ऑफ मिल जाएगा. NIKLIVE, प्लीज मेक श्योर दैट यू डू यूज माई कोड. 3 मंथ्स की जो सब्सक्रिप्शन है फ्रेंड्स, ये 12,500 में है,
और ये जो 3 महीने की सब्सक्रिप्शन है ये आपको डिस्काउंटेड रेट यानी 11,250 पे मिल जाएगी जैसे ही आप नीचे मेरा कोड एंटर करेंगे। कोड इज NIKLIVE, निक लाइव इज माई कोड। मेक श्योर फ्रेंड्स मेरा ही कोड यूज करें, अगर यहाँ कोई और कोड पहले से एंटर्ड है प्लीज बैक स्पेस करके डिलीट करके निक लाइव एंटर कर दीजिए। ऑल्सो आई विल गेट एन इंटी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा 10% और मेरे को एक इंटीमेशन मिल जाएगी कि ये स्टूडेंट ने ले ली है प्लस की सब्सक्रिप्शन एंड आई विल रियलाइज कि हाँ नाउ ही और शी इज अ सीरियस एस्पिरेंट एंड ही और शी इज प्रिपेयरिंग सिंसेयरली। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं आज की न्यूज पेपर रीडिंग सेशन। आई होप यू ऑल हैव लाइक्ड द सेशन, शेयर्ड द सेशन। एक बार अनअकैडमी लॉ टेलीग्राम ग्रुप जो हमारा ऑफिशियल है उसके ऊपर ज्वाइन नाउ लिख दीजिए मैसेज फ्रेंड्स सो दैट मैक्सिमम पीपल कैन ज्वाइन। एंड साथ ही साथ देखते हैं कौन कौन जुड़ चुके हैं क्लास के अंदर। ओके सबसे पहले जुड़ रहे हैं कॉफी का एक मग लेकर अपने साथ, कोलकाता से सिटी ऑफ जॉय से राहुल। अ वेरी गुड मॉर्निंग राहुल, हाउ आर यू। दिल्ली से जुड़ रही है मानवी कनौजिया, हाय मानवी हाउ आर यू। जायंट पांडा मेरे, सिद्धेश अग्रवाल रायपुर से जुड़ चुके हैं, ही इज विशिंग मी गुड मॉर्निंग, हेलो सिद्धेश हाउ आर यू। उमामा जुड़ चुकी हैं फ्रेंड्स लखनऊ से एंड ये भी जुड़ चुकी हैं, शी इज अ वेरी ओबीडियंट स्टूडेंट और 11th क्लास के अंदर ही हैं अभी से ही, सिंसियरली तैयारी कर रही हैं। आई डू होप आप सब लोग इसी तरीके से कंसिस्टेंटली तैयारी करते रहे मेरे साथ सो दैट बढ़िया से प्रेपरेशन हो जाए एंड यू आर एबल टू क्रैक द कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट। ओके महेश पाठक हैज ज्वाइंड, हाय महेश। महेश आई एम सीइंग योर नेम फॉर द फर्स्ट टाइम, प्लीज जल्दी से मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मेरे को ज्वाइन कर लीजिए एंड मेक श्योर कि आप वहां पर यू गेट इन टच विद मी सो दैट आई कैन गाइड यू टू द बेस्ट ऑफ माय एबिलिटीज। वेरी गुड मॉर्निंग, हैव यू वॉच्ड माय लेसन्स बिफोर। जल्दी से बता दीजिए मेरे दोस्त, जस्ट गिव मी वन सेकेंड फ्रेंड्स। रिकैप करने शुरू करते हैं कल की क्लास को। इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में मैंने आप सबको पढ़ाया, आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अपनत्व जुड़ चुके हैं, अपनत्व वेरी गुड मॉर्निंग अपनत्व, हाउ आर यू। अपनत्व उत्कर्ष मेरे बहुत ही खास होनहार एंड कंसिस्टेंट स्टूडेंट, आई होप हिज प्रिपरेशन इज गोइंग वेल, ही जॉइन्स अस फ्रॉम द ईस्ट उत्तर प्रदेश, राइट। जस्ट गिव मी वन सेकेंड फ्रेंड्स। हाँ जी मानवी कनौजिया जुड़ चुकी हैं एंड आई होप टेलीग्राम के ऊपर मेरे प्यारे फ्रेंड्स ने, राहुल ने, मानवी ने, बाकी भी बच्चों ने सबने ज्वाइन नाउ लिख दिया होगा सो दैट मोर एंड मोर स्टूडेंट्स कैन ज्वाइन अस। फ्रेंड्स इंडस वाटर ट्रीटी के बारे में मैंने आप सबको कल पढ़ाया, 1960 के अंदर ये साइन हुई थी एंड ये किन दो कंट्रीज के बीच में हुई थी, पाकिस्तान एंड इंडिया के बीच में हुई थी, रिगार्डिंग द शेयरिंग ऑफ वाटर्स ऑफ इंडस एंड 5 ट्रिब्यूटरीज। इंडस की इन 5 ट्रिब्यूटरीज को, इंडस की 5 ट्रिब्यूटरीज जो हैं इनको नॉर्थ टू साउथ अरेंज करके मेरे को कौन बताएगा बच्चा। वन मींस जो सबसे नॉर्थ पे है, सारी अरेंज कर दीजिए और एक कमेंट के अंदर बताइए ताकि कंफ्यूजन ना हो, एक साथ लिख दीजिए। अंकित भारद्वाज जुड़ चुके हैं फ्रॉम लुधियाना शहर। ओके भानु प्रताप सिंह भाटी जी मेरे को कह रहे हैं सर आपने रिप्लाई नहीं किया टेलीग्राम पे। भानु सबसे पहले तो आप अपना शहर बता दीजिए, दूसरी बात फ्रेंड्स एक हम्बल रिक्वेस्ट है, आप लोग भी अग्री करेंगे, मेरे से कई सारे बच्चे स्पून फीडिंग की उम्मीद रखते हैं कि सर इस वीडियो का लिंक भेज दो, उसका कर दो। आई एम फ्रेंड्स ऑलवेज विलिंग टू हेल्प, मैं तरीका बताऊंगा, मैं पढ़ाऊंगा, बट फ्रेंड्स मेरे पास फ्लडिंग होती है मैसेजेस की, सो डोंट टेक योर एजुकेटर और मेंटर फॉर ग्रांटेड कि आप ऑड टाइम्स पे मैसेज करके कह रहे हो सर इसका लिंक दे दीजिए, उसका लिंक दे दीजिए। फ्रेंड्स ये सारी चीजें तो खुद कीजिए, अगर ये खुद नहीं करोगे कल को तो आप कहोगे क्लैट का पेपर सर देने चले जाइए। तो आई होप भानु को जवाब मिल गया होगा एंड भानु जो है कोई सीरियस जेन्युइन प्रॉब्लम होए तो ही कॉन्टैक्ट करें। भानु वॉज आस्किंग मी फॉर लिंक्स ऑफ रैंडम वीडियोज एंड Unfortunately, I don't have the luxury of time कि मैं एक एक स्टूडेंट को एक एक वीडियो का लिंक भेजना शुरू करूं, राइट। ओके प्राची झा जुड़ चुकी हैं फ्रॉम दिल्ली, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग प्राची। सिद्धेश अग्रवाल जुड़ चुके हैं, राइट सबने सही बता दिया है, मानवी ने सबसे पहले बता दिया है, झेलम चेनाब रावी ब्यास सतलुज, झेलम चेनाब रावी, रावी है प्राची, रावी नहीं है, रावी ब्यास सतलुज बिल्कुल ठीक है। सिद्धेश ने भी बिल्कुल ठीक जवाब दिया है, उमामा ने बिल्कुल ठीक जवाब दिया है, ठीक है फ्रेंड्स नोट कीजिए। जस्ट चिल जे से है झेलम, चिल से है चेनाब, रणबीर सिंह आर से है रावी, पीर से है ब्यास,
और सिंध से है फ्रेंड्स सतलुज। अब इन सारी नदियों का इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज बताएंगे। फर्स्ट टेल मी व्हाट आर द नेम्स ऑफ, एक चिनाब नदी के ऊपर डैम बनी हुई है, व्हाट इज द नेम ऑफ दैट डैम। जल्दी से रिवाइज करेंगे, पूरा टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। लेट मी सी मेरे कौन कौन से प्यारे स्टूडेंट्स को ये टॉपिक समझ आ चुका है, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स। ओके, उमामा ने कोई जवाब दिया है, बाकी बच्चे भी प्लीज बताइए। चिनाब की एक ट्रिब्यूटरी है फ्रेंड्स, इसका क्या नाम है? मरुस, मरु सुदर रिवर, इसके ऊपर एक डैम बन रहा है, जिसकी वजह से अभी एक डायलॉग चल रहा है। मुंबई से जुड़ गए हैं मेरे दोस्त ऋषि सिंह, हाउ आर यू ऋषि? इफ आई रिमेंबर करेक्टली आप मुंबई से ही है ना मेरे दोस्त? ओके, मानवी ने ठीक दिया है जवाब, सिद्धेश ने ठीक दिया है, बिल्कुल ठीक, प्राची ने और राहुल ने। फ्रेंड्स रैटल डैम है इसका आंसर, रैटल डैम, RATLE, रैटल डैम इज द आंसर। अच्छा, छत्तीसगढ़ से हैं ऋषि सिंह, मुंबई से आई थिंक ऋषित सिंह हैं, छत्तीसगढ़ से ऋषि सिंह, आई वेलकम यू टू माय क्लास। छत्तीसगढ़ में कहाँ से हो मेरे दोस्त? छत्तीसगढ़ के कई सारे स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं मेरी फैमिली के अंदर, और आपको भी मैं उसी तरीके से ही वार्म वेलकम करता हूँ। प्लीज टेलीग्राम ग्रुप हेल्प कर दीजिए कोई स्टूडेंट, ऋषि सिंह और बाकी जो एक और नए स्टूडेंट आए थे स्टार्टिंग में, मैं नाम भूल रहा हूं उनका, महेश पाठक जी, महेश पाठक जी और ऋषि सिंह जुड़ जाएं, ताकि हमारे साथ रायपुर कैपिटल सिटी से जुड़ रहे हैं, कैपिटल सिटी से जुड़ रहे हैं, राइट। अंकित भारद्वाज पूछ रहे हैं सर क्या चैंपियनशिप मॉक जो मिस कर चुके हैं हम उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं क्या? यार मेरे को इसके बारे में आइडिया नहीं है। सेक्शनल टेस्ट सीरीज तो आप डेफिनेटली अटेम्प्ट कर सकते हैं, बट कोशिश किया करो, चैंपियनशिप मॉक का तो पर्पस ही यही है, बाद में नहीं दे सकते आप, उसी टाइम ही, पूरा इंडिया से सारे बच्चे लाइव दे रहे हैं, तो आप लोगों को भी उसी टाइम पे ही देना चाहिए पेपर। फ्रेंड्स ये वाली इसका आंसर बताइए, मरुसुधर रिवर जो है चिनाब की ट्रिब्यूटरी है, इसके ऊपर कौन सा डैम बन रहा है, इसके ऊपर कौन सा डैम बन रहा है? उमामा ने बिल्कुल ठीक जवाब दे दिया है, बाकी किसी बच्चे ने इसका जवाब नहीं दिया है, तो मैं वेट कर रहा हूं आप सबका। सर टेलीग्राम पर लिंक नहीं मिल रहा है सर, तो देखो यार मेरे दोस्त इनको लिंक दिलवा देते हैं ताकि इन्हें मिल जाए। T.ME लिख लो और ऐसे वाली स्पेस डाल दो, उसके बाद अन अकेडमी निकलाइव इकट्ठा लिख दो, अन अकेडमी निकलाइव आपको आराम से मिल जाएगा, ठीक है? एक सेकेंड रुकिए, मैं यहां पर लिख ही देता हूं आप लोगों के लिए, जस्ट गिव मी 1 सेकेंड। T.ME/ के बाद लिख दीजिए अन अकेडमी निकलाइव, तो आप डायरेक्ट पहुंच जाएंगे मेरे लिंक पे। फ्रेंड्स बता रही है मानवी, सिदेश, आई होप मेरा कमेंट दिख गया हो, ऋषि, पक्कल, PAKAL, और DUL, पक्कल दुल डैम, इसकी वजह से सारा विवाद शुरू हुआ हुआ है, और परमानेंट इंडस कमीशन जो कि दिल्ली के अंदर मीटिंग हो रही है पाकिस्तान और इंडिया के बीच के अंदर, कि भैया क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। जल्दी से बताइए, दो लेक्स जिसके अंदर झेलम नदी का पानी बहता है, दो ऐसी लेक्स जम्मू एंड कश्मीर की, अपना तो क्लास अटेंड किया करो मेरे दोस्त। बगलिहार डैम कह रहे हैं, मैं बहुत सारी डैम्स हैं ऐसे तो बगलिहार डैम के बारे में भी, बट मैं स्पेसिफिकली वो वाली चीजें पूछ रहा हूँ जो कि मैंने कल करवाई थी, तो इसलिए कल वाली क्लास एक बार ही अटेंड कर लेना। वैशाली मंगुलकर जुड़ चुकी हैं, हाय वैशाली, हाउ आर यू? यू आर फ्रॉम विथ सिटी एंड कौन सी क्लास में है? जल्दी से जुड़ जाइए टेलीग्राम पे मेरे साथ। यस भानु बिल्कुल ठीक बता दिया है, सिद्धेश ने बिल्कुल ठीक बता दिया है, डल लेक है श्रीनगर में, और इंडिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है वूलर लेक, इंडिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक। चलिए फ्रेंड्स अब बताइए रावी क्यों इंपॉर्टेंट है, रावी का क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था मैंने आप सबको, रावी का क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था आप सबको? इंडिया की सेकंड हाईएस्ट डैम जो है फ्रेंड्स भाखड़ा नंगल डैम, ये सतलुज रिवर के ऊपर है, हिमाचल प्रदेश और पंजाब के बॉर्डर पे है ये डैम, भाखड़ा नंगल डैम। कूलर लेक बिल्कुल ठीक बता रहे हैं मेरे स्टूडेंट्स, प्लीज रावी का बता दीजिए कौन से शहर के किनारे पे है। हड़प्पा, हड़प्पा, हड़प्पा एक शहर था इंडस वैली सिविलाइजेशन का बहुत फेमस, हड़प्पा और मोहनजोदाड़ो, तो मोहनजोदाड़ो तो फ्रेंड्स इंडस के किनारे पे थी, इंडस को सिंधु भी कहते थे,
सिंधु घाटी सभ्यता भी कहते हैं इसे हिंदी में जो पढ़ते हैं, मोहन जो दारो, मोहन जो दारो इंडस के किनारे पे, और हड़प्पा जो है कहां पर, रावी नदी के किनारे पे। बहुत बहुत बढ़िया उमामा, राहुल सबने ठीक बोला है, अभिजीत आनंद जुड़ चुके हैं, हेलो अभिजीत, पटना से जुड़ रहे हैं मेरे दोस्त। चलिए देखिए फ्रेंड्स, ब्यास नदी की क्या इंपॉर्टेंस है। आप लोगों ने एक फेमस हिल स्टेशन के बारे में सुना होगा, कुल्लू मनाली हिमाचल के अंदर है, कुल्लू अलग है, मनाली उससे 1-2 घंटा और आगे है। फ्रेंड्स यहाँ से ब्यास नदी बहती है और काफी ज्यादा तेज इसकी फ्लो है, और ब्यास नदी जो है ये सतलुज नदी की ट्रिब्यूटरी है, ये सतलुज में जाके मिल जाती है और आगे जाके सतलुज चेनाब रावी ये जाके इंडस में मिल जाती हैं, पाकिस्तान के अंदर सारी की सारी नदियां। आई होप मेरे सारे स्टूडेंट्स को यहां तक क्लियर है, और आगे बढ़ चलते हैं फ्रेंड्स, और अन अकेडमी निक लाइफ पे जुड़ भी चुके होंगे आप लोग टेलीग्राम पे मेरे साथ सब लोग। फ्रेंड्स बस तीन नदियों के बाद तीन नदियों का नाम बता दो जो पाकिस्तान के पास राइट है, जिनके ऊपर कोई भी प्रोजेक्ट बनाने का, इंडिया उनके ऊपर बहुत छोटा सा रन ऑफ द मिल जैसे, मतलब बहुत थोड़ा सा जिसके अंदर पानी स्टॉप हो वैसा प्रोजेक्ट बना सकता है, कोई मेजर प्रोजेक्ट नहीं बना सकता इंडिया। वो तीन नदियां कौन सी हैं जिन पे कोई इंडिया मेजर प्रोजेक्ट नहीं बना सकता, एंड वो तीन नदियां भी प्लीज बता दीजिए जिसके ऊपर इंडिया मेजर प्रोजेक्ट्स बना सकता है, अकॉर्डिंग टू व्हाट, इंडस वाटर ट्रीटी 1960, जो कि फ्रेंड्स वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी, वर्ल्ड बैंक ने करवाई थी। मानवी ने बिल्कुल सही आंसर दे दिया, सबसे तेज आंसर दे दिया, सबसे सटीक आंसर दे दिया है, भानु ने भी बिल्कुल सही आंसर दे दिया है, अभिजीत बिल्कुल सही, तीन तीन नदियों का नाम बताना है अभिजीत, मानवी गलत बता रहे हैं, अच्छा इंडिया का बता रहे हैं, बिल्कुल ठीक बता रहे हो मानवी। देखो फ्रेंड्स पाकिस्तान के पास राइट है कि इंडस, झेलम और चेनाब, ये तीन नदियों के ऊपर भारत कोई भी मेजर प्रोजेक्ट ना बनाए, एंड इसी वजह से कई सारे विवाद चलते रहते हैं, और इंडिया के पास हक है कि ये रावी के ऊपर, ब्यास के ऊपर एंड सतलुज, तीन तीन नदियां हैं फ्रेंड्स, इन तीनों के ऊपर जो मर्जी करना चाहे कर सकता है, बड़े से बड़ा प्रोजेक्ट बना सकता है। चलिए फ्रेंड्स क्विक रिकैप हो गया, मेरे को तसल्ली हो गई है कि मेरे फ्रेंड्स को सब कुछ याद है, बस एक इंपॉर्टेंट बात बता दो, ये शायद आपको भूल सकती है, इंडिया की तरफ से तो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने साइन की थी इंडस वाटर ट्रीटी, पाकिस्तान की तरफ से किसने साइन की थी फ्रेंड्स इंडस वाटर ट्रीटी, पाकिस्तान की तरफ से किसने साइन की थी, कौन थे वहां के प्रेसिडेंट, ऋषि ने बिल्कुल ठीक बताया है, सिद्धेश ने ठीक बताया है, बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, अब मेरे को पूरी तरह से हो गया है कि टॉपिक पूरा कंप्लीट है। वहां के प्रेसिडेंट उस टाइम पे थे अयूब खान, एंड ही वाज द वन हु साइंड दिस ट्रीटी विद हिज काउंटर पार्ट फ्रॉम इंडिया, दैट इज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जवाहरलाल नेहरू, ऑन 19 सितंबर 1960 इन द पोर्ट सिटी इन द फाइनेंशियल कैपिटल ऑफ पाकिस्तान कराची, KARACHI। ओके वैशाली सैनी जुड़ चुकी हैं, हाय वैशाली, जो जो नए नए बच्चे जुड़े हैं एक बार प्लीज अपनी अटेंडेंस मार्क कर दो, एक वैशाली है और कौन है, एक ऋषि सिंह है, वैशाली प्लीज एक हम्बल रिक्वेस्ट है, अपनी सिटी बता दीजिए एंड अपनी क्लास बता दीजिए, दिस इज अ स्मॉल रिचुअल, जो जो स्टूडेंट जुड़ता है वो बताता जाता है वो इंडिया के कौन से कोने से देख रहे हैं इन वीडियोज को। बाय द वे आई एम टीचिंग ऑल ऑफ यू फ्रॉम चंडीगढ़ द सिटी ब्यूटिफुल, एंड आकृति आ चुकी है, अ वेरी गुड मॉर्निंग आकृति, हाउ आर यू, वैशाली को वेलकम करता हूं मैं, प्लीज टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, सिटी और शहर बता दीजिए, जो जो नए बच्चे हैं प्लीज अपना अपना नाम बता दीजिए, जॉन से भी नए बच्चे जुड़े हैं, सो दैट आई रिमेम्बर कि हु आर द न्यू किड्स हु हैव ज्वाइन दिस क्लास, ऋषि सिंह, देन देर इज अनदर स्टूडेंट, क्या नाम था इनका जी, कॉमेंट्स में मैं ढूंढ रहा हूं, महेश पाठक, महेश पाठक दिल्ली से है, महेश पाठक अपना तो कह रहे हैं, अयूब खान ने ऑनर दिया था मिल्खा सिंह को एज फ्लाइंग सिख, बिल्कुल ठीक जी, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। चलिए फ्रेंड्स आगे चलते हैं, इंडिया आज की क्या डेट है, आज है फ्रेंड्स डेट 25 मार्च, देखो मार्च खत्म होने वाला है, होली आ रही है आसपास, तो होली से याद आया, रंग बिरंगी कर देते हैं स्लाइड को फ्रेंड्स, ग्रीन कलर यूज करते हैं, इंडिया और यूएसए बहुत ज्यादा न्यूज के अंदर रहते हैं, एक और वजह मिल गई है कि ये दोनों दोबारा से न्यूज में आ जाएं, ये क्यों आ गए हैं न्यूज के अंदर, तो ये आप लोगों को मैं बता देता हूं फ्रेंड्स,
देयर वॉज दिस मेन न्यूज दैट होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग होता है, एक होता था और होएगा आगे जाके, होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग। ध्यान से सुनेंगे सारे बच्चे, क्या चीज है ये, स्टोरी क्या है, और उसके बाद जो जो इंपॉर्टेंट है वो बताता जाऊंगा। होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग के बारे में पढ़ाऊंगा फ्रेंड्स। इंडिया और यूएसए के बीच में ये डायलॉग है, कब इसकी शुरुआत हुई, किसने इसकी शुरुआत की, क्या कोई जानता है, क्या कोई बता सकता है? डोनाल्ड ट्रंप ने इसकी शुरुआत की थी, किसने इसकी शुरुआत की थी फ्रेंड्स? अपने तो कह रहे हैं सर आज इंटरनेशनल वॉफल डे भी है। हाँ मेरे दोस्त, ऐसे कई सारे दिन होते हैं, एक दिन में ऐसे चार चार पांच पांच दिन मनाए जाते हैं, बट हमें जो क्लैट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो ही करने हैं। तो वॉफल वाला डे जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट अगर आपको वॉफल्स पसंद है तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो, और इसी बात पे वॉफल्स खा लेना फ्रेंड्स। ओके, आकृति कह रही है ओबामा, गेस कर रही है, क्वेश्चन मार्क लगा दिया है। आप लोग क्या कहते हैं फ्रेंड्स? होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग इंडिया और यूएसए के बीच में ना शुरुआत की थी थोड़े साल पहले, कौन क्या गेस करता है, इसको क्या लगता है, क्या आंसर होगा इसका? फ्रेंड्स एक और हम्बल रिक्वेस्ट है, प्लीज गेट योर सेल्फ द प्लस सब्सक्रिप्शन, बिकॉज 3 महीने का ही टाइम रहता है, 3 महीने की सब्सक्रिप्शन है, बहुत रीजनेबली प्राइस्ड है। एंड डू मेक श्योर दैट यू यूज माई कोड वाइल टेकिंग इट, सो दैट आप मेरे गैंग का हिस्सा बन जाए, मेरी छोटी सी टोली का हिस्सा बन जाए, मेरे स्टूडेंट बन जाए, जैसे कि सुबेग सिंह बन चुके हैं, लक्ष्य अरोड़ा बन चुके हैं अभी तक, मंथन लोहिया, प्रियांशी श्रीवास्तव, सो ऑन सो फोर्थ, इतने सारे, अक्रम मजूमदार मेरे स्टूडेंट है, अमर नागसैन मेरे स्टूडेंट है, मुंबई से जुड़ने वाली सिद्धि सिंह मेरी स्टूडेंट है, एंड कई सारे और बच्चे भी स्टूडेंट हैं। तो प्लीज मेक श्योर, क्योंकि मेरे को एक इंटीमेशन आती है फ्रेंड्स जैसे ही आप मेरे स्टूडेंट बनते हैं, ताकि मैं आप लोगों को और अच्छे से गाइड कर सकूं हाउ टू गो अबाउट दिस एग्जाम एंड हाउ टू क्रैक इट, राइट? नोटेड। चलिए सारे बच्चे गेस कर रहे हैं, आई थिंक सिदेश या अभिजीत को शायद पता है, राहुल भी ओबामा कह रहे हैं। देखिए फ्रेंड्स इसका क्या आंसर है, एक और कलर ले लेते हैं। बराक ओबामा जो थे ना, बराक ओबामा जो थे, ही वॉज द 44th प्रेसिडेंट, 44th प्रेसिडेंट थे फ्रेंड्स। ये कोई ना कोई पूछ लेगा आपसे, और कंफ्यूज होना नहीं है उस टाइम पे, जिसने जितना अच्छे से पढ़ रखा होगा उसको ये याद होगा फ्रेंड्स। बराक ओबामा ने ना फ्रेंड्स 2011 में, प्लीज नोट डाउन दिस ईयर, प्लीज नोट डाउन इस मशहूर शख्सियत का नाम, किसने किया, कौन से साल में किया और क्यों किया फ्रेंड्स। होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग क्या है, मैं आप सुनो, इंडिया है, ये यूएसए है, ठीक है, कुछ इंडियंस जो हैं फ्रेंड्स वो रहते हैं कहां पर, यूएसए में, और कई सारे जो हैं यूएस के लोग वो रहते हैं इंडिया में। ऑब्वियस सी बात है, दोनों कंट्रीज के बीच के अंदर रिलेशंस अच्छे हैं, वहां के लोग यहां पे भी रहते हैं, यहां के लोग कई सारे वहां पे भी रहते हैं। तो इन्होंने क्या कहा कि अब जैसे जो इंडिया में रह रहे हैं अमेरिकन या जो अमेरिका में रह रहे हैं इंडियंस, उनकी सिक्योरिटी किसके हाथ में है? ऑब्वियस सी बात है, अमेरिका की सिक्योरिटी अगर अच्छी होगी तो इंडियंस जो रह रहे हैं यूएसए में वो भी सेफ फील करेंगे, एंड वाइस वर्सा, अगर इंडिया की सिक्योरिटी अच्छी होगी तो जो अमेरिका के सिटीजन यहां आके रह रहे हैं उनको सेफ फील होगा। समझ आया यहां तक? तो फ्रेंड्स इसी सिक्योरिटी को और इसी कोऑपरेशन को तगड़ा करने के लिए बराक ओबामा ने सजेस्ट किया कि हम आपस के अंदर एक एग्रीमेंट करते हैं कि हम मिलके क्या करेंगे, हम कोऑपरेशन दिखाएंगे एक दूसरे के साथ, कोऑपरेशन दो लोगों के बीच में होती है हमेशा, हम कोऑपरेशन दिखाएंगे आपस के अंदर, ताकि ये सिक्योरिटी जो है ये ब्रीच ना हो और ये सिक्योरिटी एनहांस हो सके, अगर ताकि कल को कहीं पर भी क्या हो जाए, कोई नेचुरल डिजास्टर आ जाए या कोई मैनमेड डिजास्टर हो जाए, जैसे कि फ्रेंड्स नेचुरल डिजास्टर क्या, जैसे सुनामी आ जाए और बहुत सारे अमेरिकन्स इंडिया में, सुनामी आ जाए बहुत सारे अमेरिकन्स जो इंडिया में रह रहे हैं वो अफेक्ट हो जाए उससे एडवर्सली, सोच लो हाइपोथेटिकली, तो इंडिया का फर्ज बनेगा कि वो यूएस के सिटीजन्स जैसे अपने सिटीजन्स की रक्षा कर रहा है उसी तरीके से यूएस के सिटीजन्स को भी बचाए उस आपदा से। और इसी के चक्कर में ये होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग का इजाद हुआ, इस होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग की इंट्रोडक्शन की गई
और नेक विचार था बराक ओबामा जी का, जो कि 44th प्रेसिडेंट हैं। 2011 का साल था, और अभी बताता हूं ये दोबारा से न्यूज में क्यों आ गया है। बताता हूं मामा, बताता हूं, अभी तो शुरुआत हुई है। पहले बस ये बता दो अभी तक की स्टोरी समझ आई, ये जो मैंने ऐसे बनाया है इंडिया से एरो, यूएस से, यूएसए से एरो इंडिया, ये समझ आई? कोऑपरेशन जो है आपस में कोऑपरेट करेंगी दोनों सरकारें, इंडिया की भी और अमेरिका की। फ्रेंड्स जिस जिसको यहां तक समझ आया एक बारी क्रिस्टल क्लियर लिख दीजिए। और मैं हैरान हो गया हूँ फ्रेंड्स, आपको मेरे सेशन इतने पसंद आते हैं, मेरे को इतने पर्सनल मैसेजेस आते हैं, फ्लड हुआ होता है प्यार से, इतने प्यारे मैसेजेस भेजते हैं बच्चे, मैं क्या बताऊं। बट फ्रेंड्स जब लाइक करने की बारी आती है तो वीडियो पे सिर्फ और सिर्फ 12 लाइक्स आए हुए हैं। लाइक्स क्यों नहीं आ रहे हैं फ्रेंड्स? पहले तो कम से कम 30-30 लाइक्स आने शुरू हो गए थे वीडियोस के ऊपर, तो कौन वो बच्चे हैं जो कि लाइक नहीं कर रहे हैं? फ्रेंड्स दिस इज द लीस्ट योर एजुकेटर कैन आस्क फ्रॉम यू, प्लीज इस सेशन को लाइक कर दीजिए। ये मेरी वीडियो नहीं है फ्रेंड्स, ये आपकी और मेरी, हम दोनों की वीडियोस है, राइट? जितना मेरे को मजा आता है पढ़ाने में, आई एम श्योर आप लोगों को भी मजा आता है। जिस दिन क्लास नहीं होती उस दिन थोड़ी सी मायूसी जरूर होती है, मेरे को भी, आप लोगों को भी होती होगी। मैं देख लेता हूं किस किस को क्लियर हो गया है, और प्लीज लाइक का बटन दबा दीजिए जिस जिस बच्चे ने अभी तक नहीं दबाया है। लेट मी क्विकली सी। ओके, कई सारे बच्चे लिखना शुरू हो गए हैं कि क्लियर है। मानवी को, सिद्धेश को, उमामा को, प्राची दिल्ली से है, इनको सर इसको लिख ले क्या? हाँ हाँ लिख लो भानु, लिख लो भानु, अपना शहर बताओ यार। भानु प्रताप सिंह भाटी जी, आप कहां से हो मेरे दोस्त? मैं शायद भूल रहा हूं, और इसको लिख लो, नोट कर लो। जिसके आगे मैं एस्ट्रिक्स बना लेता हूं ना, ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। बराक ओबामा होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग 2011। ओके, अभिजीत आनंद को क्लियर है, ऋषि मेरे दोस्त को क्लियर है, महेश को क्लियर है, आकृति को क्लियर है, और भानु ने ऑलरेडी लाइक कर दिया। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट। अब अगले पेज पे आओ और सुनो क्या हुई थी बात। बराक ओबामा जी ने कहा कि भाई दोनों देशों के बीच में दोस्ती होनी चाहिए, बट फ्रेंड्स दोस्ती जो होती है, अब बराक ओबामा खुद से तो आएंगे नहीं करने के लिए, तो यूएसए की साइड से कौन आया? यूएसए की साइड से ना उस टाइम पे जो होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग है, तो जो होमलैंड सिक्योरिटी सेक्रेटरी थी ना उस टाइम की, इसलिए कह रहा हूं लेडी थी, उन्होंने वो आई, और उनका क्या नाम था? और इंडिया की तरफ से कौन आए? जो होम अफेयर्स के मिनिस्टर थे, होम अफेयर्स मिनिस्टर गए यहां से, इन्होंने आपस में साइन किया। इंडिया की तरफ से ये थे और यूएसए की तरफ से वो थी। तो फ्रेंड्स इंडिया के होम अफेयर्स मिनिस्टर कौन थे उस टाइम पे? पी चिदंबरम जी। आई होप आप सबने सुन रखा होगा इनका नाम। पधारो मारे देश लिख दिया है राजस्थान, भाई बहुत अच्छा लगा, राजस्थान से आप हैं। मैंने अपने 5 साल की पढ़ाई राजस्थान से ही की है, एनएलयू जोधपुर से, और पधारो मारे देश फ्रेंड्स आपको सबको पढ़ाया था, जिसने गाना गाया था, जिन्होंने गाना गाया था रिस्पेक्ट देनी चाहिए। फोक सिंगर बहुत फेमस, पधारो मारे देश, आपको आई होप सबको याद हो, दप्पू खान जी नाम था इनका, इनकी अभी डेथ हुई है मार्च में ही फ्रेंड्स। फ्रेंड्स होमलैंड सिक्योरिटी की सेक्रेटरी कौन थी प्लीज एक बारी नोट कर लीजिए, जेनेट नेपोली टानो। ये याद करने की जरूरत नहीं है, इसके आगे एस्ट्रिक्स नहीं लगा रहा, बट अगर आप याद कर लेंगे तो आपको डेफिनेटली एज तो रहेगी ही। नेपोली टानो। फ्रेंड्स प्लीज ये देख लीजिए, इसको याद करने का ऐसे तरीका देख सकते हो। जेनेट को नैप लेनी थी, नैप क्या होती है? सोना था। जेनेट को नैप लेनी थी, और इसके लिए उसने अपने आप को बेड के ऊपर क्या कर लिया, या उसके पापा ने उसको क्या कर दिया बेड के ऊपर? लिटानो, बेड पे लिटानो। जैसे ही वो लेट गई उनको नैप आ गई और वो सो गई, जेनेट नैप लिटानो। आई होप फ्रेंड्स कोई ना कोई स्टोरी आपको बनानी आ गई है, जो मैंने तरीका आपको सिखाया है अब, और आपको मजा आता है ऐसे याद करने में, और याद भी रह जाता है फ्रेंड्स। जैसे टाइगर रिजर्व आप सबको बताया था, श्री देवी की बेटी श्री वेली घूम रही थी, और मैंने उनको टाइगर बन के दिखाया। मैं उनकी शूटिंग देखने गया और मैंने सोचा डराता हूं यार इसको, जानवी कपूर जी को डरा देता हूं, तो मैं टाइगर बन गया, और उन्होंने मेरे पे पत्थर मारा खींच के एक,
तो फ्रेंड्स श्री विली पत्थुर जो था वो लेटेस्ट टाइगर रिजर्व है। आई होप आपको मेरी स्टोरीज याद रहती हैं। लखनऊ से जुड़ चुके हैं शशांक सिंह। आई वेलकम यू शशांक, कैसे हो मेरे दोस्त? सौरभ पांडे जुड़ रहे हैं। सर कैन आई स्टार्ट माई प्रिपरेशन ऑफ क्लैट फ्रॉम अनअकैडमी लॉ चैनल, इज इट फ्रॉम बिगनिंग और वी नीड प्रायर नॉलेज? देखो फ्रेंड, शुरू करने के लिए तो इससे बढ़िया आपको तरीका नहीं मिलेगा। शुरू करने के लिए ना तो पूरे इंडिया के अंदर इस टाइम पे मतलब जितनी जान हम लगा रहे हैं, आप शायद ही कोई चैनल देखोगे जिसपे इतना कंटेंट डाला जा रहा है आप लोगों की मदद के लिए। तो शुरू तो एक बारी कर दीजिए, जुड़ जाइए हमारे साथ। बट फ्रेंड प्लस की सब्सक्रिप्शन ना लेना बहुत जरूरी है इफ यू वॉन्ट टू गेट अ रैंक इन वन ऑफ द टॉप NLUs, वन ऑफ द टॉप 22 NLUs के अंदर आपने जाना है। देखो रैंक तो आएगा उसका भी जिसका रैंक आएगा लास्ट। हमें ऐसा रैंक चाहिए जो फ्रेंड्स इंडिया के टॉप 1000 में, मैक्स टू मैक्स टॉप 2000 में हो, ताकि हमें एडमिशन मिल सके। तो फ्रेंड्स सौरभ पांडे जी आप टेलीग्राम पे जुड़िए मेरे साथ, अनअकैडमी निकलाई पे। प्लीज फ्रेंड्स इनकी मदद कर दीजिए और मैं आपको वहां गाइड कर दूंगा। प्लस की सब्सक्रिप्शन लीजिए एंड डू यूज माय कोड NIKLIVE, NIKLIVE, राइट? सर पी चिदम्बरम क्यों लिखा, क्या रोल है इनका? प्लस की सब्सक्रिप्शन में ऑल सब्जेक्ट होता है या ओनली करेंट अफेयर्स? फ्रेंड्स प्लस की सब्सक्रिप्शन के अंदर 5 कॉम्पोनेंट्स आपके, पांचों के पांचों कॉम्पोनेंट्स A to Z कवर कराए जाते हैं। 5 कॉम्पोनेंट्स कौन से हैं? क्वांटिटेटिव टेक्निक्स, लॉजिकल रीजनिंग, लीगल रीजनिंग, जीके एंड करेंट अफेयर्स, और सबसे इंपॉर्टेंट जो सबका बेस है फ्रेंड्स इंग्लिश, सारा का सारा कवर होता है। और कभी आप मेरे को एक बात बताओ, जब किसी चीज की तैयारी करते हो तो सारी चीजें, जब सारी उंगलियां, जब हाथ में पांचों उंगलियां होंगी, एक अंगूठा होएगा, चार उंगलियां होंगी, तभी हाथ बनेगा ना। तो उसी तरीके से फ्रेंड्स रैंक तभी आएगा जब पांचों कंपोनेंट्स के ऊपर महारत हासिल करोगे। ऐसा नहीं कि बस मेरे करेंट अफेयर्स मैं बहुत अच्छे करा रहा हूँ आप लोगों को, आप सिर्फ करेंट अफेयर्स के दम पे चले जाओ कहीं पर। फ्रेंड्स बहुत हेल्प मिलेगी डेफिनेटली, एक एक सब्जेक्ट आपका सॉलिड होएगा, हेल्प मिलेगी, बट करने पड़ेंगे आपको पांचों तैयार। अच्छा ये पूछ रहे हैं ये भानु पूछ रहे हैं कि पी चिदम्बरम का नाम क्यों लिखा है। यार मैं सारी रामायण गा दी मैंने भानु को, और अब वो पूछ रहे हैं राम कौन थे और सीता जी कौन थी। मैंने ये कहा फ्रेंड 2011 में ये किसने साइन किया, यूएसए की तरफ से जैनेट नेपोली टानो थी, और इंडिया की तरफ से पी चिदम्बरम थे। इन दोनों ने मिलके इस एग्रीमेंट को, इस डायलॉग को, दे शुक हैंड्स ओवर इट एंड डिसाइड किया कि भाई चलिए ठीक है करते हैं शुरू, ये डायलॉग की चीज फैसिलिटी शुरू करते हैं। अब फ्रेंड्स ये न्यूज में क्यों था, अब सुनिए। जो ट्रंप साहब आए, जो डोनाल्ड ट्रंप आए, ही वॉज द 45th प्रेसिडेंट। कब आए थे ये? 2017 में आए, ठीक है। बराक ओबामा कब से कब थे? ओबामा लिख देता हूँ शॉर्ट में, आपको याद रहेगा। ओबामा जो थे ये 2009 से लेकर 2017 तक थे, 8 साल के लिए थे, 2 टर्म सर्व किए इन्होंने, 4+4। और यूएसए के अंदर एक रूल होता है कि प्रेसिडेंट 2 टर्म से ज्यादा नहीं बन सकता, इंडिया में ऐसा कोई रूल नहीं है, और इंडिया में टर्म भी बड़ा है, 5 साल का होता है प्रेसिडेंट का कार्यकाल, ठीक है। तो ओबामा के बाद आए ट्रंप, ट्रंप बने 45th प्रेसिडेंट 2017 में, और इन्होंने आते ही ना कई सारी चीजें डिसकॉन्टिन्यू कर दी। इन्होंने सबसे पहली चीज जो डिसकॉन्टिन्यू की उनमें से एक थी ये होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग, जो कि ओबामा शुरू करके गए थे। क्या डिसकॉन्टिन्यू कर दिया? यही डायलॉग को डिसकॉन्टिन्यू कर दिया इन्होंने। प्लीज नोट कर लीजिए, यहां एस्ट्रिक्स लगा रहा हूं फ्रेंड्स, और कोई नए रंग से लिखना शुरू करता हूं ताकि होली के रंग आपको सबको दे सकूं मैं। खुशी यादव जुड़ चुकी है, हाय खुशी, हाउ आर यू? पूजा दुबे जी भी जुड़ चुकी हैं, हाय, थैंक यू सो मच। उमामा, राहुल एंड अदर स्टूडेंट्स जिन्होंने टेलीग्राम चैनल का नाम लिख दिया है, ठीक है, प्लीज टेलीग्राम पे जुड़िए फ्रेंड्स, गेट इन टच विद मी, आई विल गाइड यू नॉट जस्ट अबाउट प्लस सब्सक्रिप्शन बट ऑल्सो अबाउट हाउ टू क्रैक दिस एग्जाम, ठीक है। डिसकॉन्टिन्यू और क्या क्या किया डोनाल्ड ट्रंप ने, क्या आप सबको याद है? पेरिस क्लाइमेट डील मैंने आपको अच्छे से पढ़ाई है, क्या हुआ था इसके अंदर? डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि भाई हम पेरिस क्लाइमेट डील जो है
इसको भी डिसकंटिन्यू करते हैं। 2015 में हुई थी ये COP21 कॉन्फ्रेंस ऑफ द पार्टीज 21, कहां हुई थी? 2015 में हुई थी, पेरिस में हुई थी ऑब्वियसली। और क्या उन्होंने कैंसिल कर दिया फ्रेंड्स? यूनेस्को के अंदर यूएसए की, यूनेस्को से यूएसए मेंबर नहीं रहा, यूएसए की मेंबरशिप डिसकंटिन्यू कर दी। तो डोनाल्ड ट्रंप ने तो भाई पता नहीं क्या क्या डिसकंटिन्यू कर दिया। आई होप आप सबको ये याद हैं चीजें और अब आप रिलेट कर पा रहे हो। प्लीज नोट कर लीजिए, प्लीज नोट इट डाउन, और एक बारी बता दो यहां तक किस किस को समझ आ गया है। एक बारी बता दीजिए किस किस को समझ आ गया है, यहां तक किस किस को समझ आ गया मेरे दोस्त को। आकृति को आ गया है, प्राची सीवी लिख रही है, सीवी क्या होता है? हिमांशु को आ गया है, सीवी का क्या मतलब है प्राची? सीसी, अच्छा ठीक है। ऋषि, सिद्धेश, महेश पाठक, सबको क्लियर है, बहुत बढ़िया। महेश आपने शहर नहीं बताया मेरे दोस्त अपना, जो जो नए बच्चे हैं, ऋषि सिंह तो रायपुर से जुड़े हैं, महेश कहाँ से हैं, और एक लड़की और थी समसैनी, वो कहाँ से हैं? चलिए देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप ने एक और क्या कारनामा कर दिया था। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था यूएसए एंड मेक्सिको के बीच में, यूएसए एंड मेक्सिको के बीच में बॉर्डर पे वॉल बनेगी, क्या बनेगी? दीवार बनेगी। अब फ्रेंड्स हुआ क्या है, 2021 के अंदर आप सबके सामने ही है जब से मैं क्लासेस ले रहा हूं, तो जो बिडेन बन गए हैं, जो बाइडेन बन गए हैं, 46th प्रेसिडेंट ट्रंप के बाद बने हैं ये, और ये बराक ओबामा की पार्टी से हैं, और ये बराक ओबामा जब प्रेसिडेंट थे, जब बराक ओबामा 44th प्रेसिडेंट थे, तब फ्रेंड्स ये 47th वाइस प्रेसिडेंट थे यूएसए के, 47th वाइस प्रेसिडेंट थे कब से कब तक? 2008 से लेकर 17 तक, और अब बन गए हैं ये 46th प्रेसिडेंट 2021 से लेकर आगे का पता नहीं कब तक, जब तक है जान। यूपी गोंडा से हैं मेरे दोस्त, वेलकम टू द क्लास महेश पाठक जी, टेलीग्राम ग्रुप प्लीज ज्वाइन कर लेना, ऋषि ने तो ज्वाइन कर लिया, बाकी बच्चे भी प्लीज ज्वाइन कर लेना। तो जो बिडन की जो सोच है फ्रेंड्स, वो ऑब्वियस सी बात है बराक ओबामा से मिलती है। क्यों मिलती है? इनकी पार्टी नोट कर लो, यहाँ एस्ट्रिक्स लगा रहा हूँ फ्रेंड्स, डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं ये। ट्रंप थे रिपब्लिकन पार्टी से, बराक ओबामा थे डेमोक्रेटिक पार्टी से, और जो बाइडेन भी हैं डेमोक्रेटिक पार्टी से। सुनो ठीक है फ्रेंड्स, जो बाइडेन थे डेमोक्रेटिक पार्टी से, मतलब हैं डेमोक्रेटिक पार्टी से, तो इन्होंने सबसे पहले क्या करना शुरू किया है, इन्होंने जो जो गलत काम कर गए हैं ट्रंप, उन सब चीजों को रिवर्स करना शुरू किया है। और इन्होंने अभी ये भी कहा है कि पेरिस क्लाइमेट डील का दोबारा से पार्ट बन जाएगा यूएसए, ठीक है, साथ ही साथ और मेजर्स भी लिए हैं। साथ ही साथ इन्होंने, जो बाइडेन ने क्या कहा है कि अब ये यूएसए मेक्सिको की वॉल के ऊपर स्टे लगा दिया है कि भाई अभी दीवार नहीं बनेगी, अभी कोई दीवार बनाने की जरूरत नहीं है, जो बाइडेन ने कहा है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये कर रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, ये री एस्टैब्लिश कर रहे हैं क्या चीज, जो कि आज का हमारा मेन टॉपिक है, जो कि आज मैं अभी इतनी देर से आपको पढ़ा रहा हूं, ये री एस्टैब्लिश करने पे लगे हुए हैं, होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग जो कि ट्रंप ने डिसकंटिन्यू कर दिया था। कौन सा डायलॉग? होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग। किस देश के साथ है यूएसए का ये डायलॉग? इंडिया के साथ, हमारा भारत महान, होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग। फ्रेंड्स यहां तक किस किस को क्लियर है? अब स्टोरी समझ आ गई, सारी स्टोरी सबको समझ आ गई। अब दो चार इंपॉर्टेंट बातें बताऊंगा, वो नोट कर लीजिए, और उसके बाद आपका ये इतना डिफिकल्ट सा टॉपिक इतनी सिंपलिसिटी के साथ कवर हो गया आज फ्रेंड्स, और आपको जिंदगी भर याद भी रहेगा, मेरे को पूरा यकीन है, मेरे सभी दोस्तों को याद भी रहेगा। प्लीज एक बारी बता दीजिए। एंड जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज फ्रेंड्स लाइक का बटन दबा दीजिए, प्लीज फ्रेंड्स लाइक का बटन दबा दीजिए। फ्रेंड्स एक आधा डिसलाइक आना शुरू हो गया है तो ये सक्सेस की बात है फ्रेंड्स। आपको मैंने कई बारी बताया ना, जब कुछ अच्छा करने लग जाओ, जब लोग तुमसे चिढ़ने लग जाए, तो मतलब तुम सही रास्ते पे चल रहे हो, और लोग तुमसे जल रहे हैं, चिढ़ रहे हैं। और फ्रेंड्स डिसलाइक से मेरे को फर्क नहीं पड़ता, मेरे को तो आपके लाइक्स से फर्क पड़ता है।
लाइक्स आने चाहिए, डिसलाइक्स जितने मर्जी आए कोई फर्क नहीं पड़ता, जो डिसलाइक कर रहा है फ्रेंड वो अपनी ही लाइफ के अंदर डिससैटिस्फाइड है, मे गॉड ब्लेस हिम और हर। क्या करें फ्रेंड्स, चलिए आगे देखिए। मेरे सारे स्टूडेंट्स को क्लियर है, आई होप सबको समझ आ गया यहां तक। अब फ्रेंड्स देखिए कौन कौन साइन करेगा दोबारा से, अगर ये होमलैंड सिक्योरिटी डायलॉग जो है ये दोबारा से रीएस्टैब्लिश हो रहा है, HSD लिख देते हैं इसको, तो इस बारी इंडिया से जो इंडियन एम्बेसडर टू USA है, मतलब USA में गए हुए हैं ये एम्बेसडर, बट हैं ये इंडियन एम्बेसडर, इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इंडियन एम्बेसडर टू USA, एक तो ये साइन करेंगे इंडिया की तरफ से। इनका नाम नोट कर लीजिए फ्रेंड्स, तरनजीत, तरनजीत है इनका नाम, और आगे भी नोट कर लीजिए सिंह संधू, पंजाबी है ये तरनजीत सिंह संधू फ्रेंड्स, जो इंडियन फॉरेन सर्विस कर जाता है ना वो एम्बेसडर बनता है इंडिया का डिफरेंट कंट्रीज में, और जो सबसे सीनियर मोस्ट होते हैं यूजली उनको ऐसा चार्ज दिया जाता है USA जैसी मोस्ट पावरफुल कंट्री के अंदर इंडिया का रिप्रेजेंटेटिव बनने का। प्लीज नोट कर लीजिए इंडिया की तरफ से कौन है, तरनजीत सिंह संधू, और USA की तरफ से दोबारा से फ्रेंड्स होमलैंड सिक्योरिटी सेक्रेटरी होंगे, पहले तो जेनेट नापोलिटानो था, इस बारी है होमलैंड सिक्योरिटी सेक्रेटरी, क्या नाम है इनका, प्लीज थोड़ा सा आपको मुश्किल लग सकता है बट अगर आप मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करोगे ना फ्रेंड्स, कोई ऐसा करेंट अफेयर नहीं है जो मेरे इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स याद ना कर सकें। एलेजांड्रो, एलेक्जेंड्रो नहीं है, एलेजेंड्रो, एलेजेंड्रो मयोरकास, एलेजेंड्रो मयोरकास, या इसे ऐसे याद कर लो मेयरकास। आई होप यहां तक मेरे सारे स्टूडेंट्स को क्लियर हो गई है सारी बात। फ्रेंड्स किस किस को क्लियर हो गया यहां तक प्लीज एक बारी बता दीजिए, एक बारी सब लोग ना प्रेजेंट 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 या जोश बता दीजिए किस किस का हाई है, सो दैट आई नो कौन कौन बच्चा प्रेजेंट है क्लास के अंदर। आप में से कई हैं जो चुपचाप सुनते रहते हो बट पार्टिसिपेट नहीं करते हो क्लास के अंदर, और मैं चाहता हूं मेरे सारे स्टूडेंट्स मेरे साथ पार्टिसिपेट करें क्लास के अंदर, मैं चाहता हूं मेरे सारे के सारे स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करें मेरे साथ क्लास के अंदर। प्राची को क्लियर है, उमामा को क्लियर है, ऋषि सिंह को, इनका जोश हाई है, बहुत अच्छा लगा सुन के ऋषि, और ये भी बहुत अच्छा लगा कि आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम पे ऑलरेडी जुड़े हुए हो, इसका मतलब आपने मेरी क्लासेस पहले से देख रखी होंगी कभी तो। सिद्धेश का वेरी हाई है, वेरी गुड मेरे बच्चे। पूजा दुबे इज प्रेजेंट, जोश इज हाई, राहुल का खूब हाई है, उमामा को क्लियर है, प्राची को क्लियर है, प्राची प्रेजेंट है, बहुत बढ़िया फ्रेंड्स। चलिए आगे सुनिए, भानु का भी हाई है, जोश बहुत मजा आया सुन के, मेरे दोस्त राजस्थान से पधारो हमारे देश, प्रेजेंट सर क्लियर है, महेश बहुत अच्छा लगा सुन के। अब फ्रेंड्स ओबामा जी की मैंने इतनी बात करी है तो ओबामा के बारे में एक करेंट अफेयर इंपॉर्टेंट है जिसको नोट करेंगे सारे के सारे। इनकी 2020 यानी कि जब लॉकडाउन था तब एक बुक आई फ्रेंड्स, क्या आई, एक किताब आई इनकी, इस किताब का क्या नाम है फ्रेंड्स, किताब का नाम है अ प्रोमिस्ड लैंड, अ प्रोमिस्ड लैंड, प्लीज एक एस्ट्रिक्स लगा दिया है मैंने, इसको याद कर लेना, ये लेटेस्ट अभी न्यूज में है तो कई बारी कई जगह पर पूछ ली जाएगी, और अगर आपको आता होगा तो आपको एज मिलेगी लाइफ में। अगर आपको नहीं पता प्लीज डिसहार्टन कोई बच्चा कभी मत होए, हमें 13 जून को पता होना चाहिए या जिस दिन भी हमारा जो भी पेपर है उस दिन पता होना चाहिए, आज तो हम सीखने के लिए आए हैं क्लास के अंदर। दिस क्लास इज मेंट टू लर्न एंड ऑलवेज बी अ विलिंग एंड अ परपेचुअल लर्नर, हमेशा सीखने के लिए तैयार, मैं भी फ्रेंड सीखने के लिए तैयार रहता हूं, तभी मैं आपसे पूछता हूं कौन से शहर से हो, क्या खासियत है उस शहर की। यहां तक क्लियर फ्रेंड्स, कहो तो थोड़ा सा USA का डाइसेक्शन कर दूं या कहते हो तो क्लास खत्म कर दूं, जो कहोगे वो कर देंगे, जो कहोगे वो कर देंगे, मैं पानी पीता हूं, आप तब तक मेरे को बता दीजिए थोड़ा सा USA के बारे में और बता दूं ढेर सारी बातें, या फिर कहते हो तो टॉपिक खत्म करते हैं शाम को 4 बजे वाली क्लास में करेंगे।
देखते हैं कौन सा बच्चा क्या क्या कह रहा है। प्राची झा कह रही है यूएसए बता दो सर, सिद्धेश कह रहे हैं बता दो यूएसए, पूजा कह रही है यूएसए बता दो, प्राची कह रही है बताओ सर, मामा भी कह रही है बता दो यूएसए थोड़ा और सर, महेश भी कह रहे हैं, राहुल कह रहे हैं नो एंड सर, इसी टॉपिक को और आगे खींचो और थोड़ा वाइडन करो, करेंट अफेयर ऐड करो। ठीक है जी, स्नेह भार्गवे जुड़ गए, और बता दो सर। हाय स्नेह, फ्रेंड्स एक शर्त पे बताऊंगा, अपने अपने जिस भी भगवान को मानते हो, ईश्वर को मानते हो, वाहेगुरु को मानते हो, अल्लाह को मानते हो, उनकी कसम आपको, प्लीज एक बारी लाइक कर दो सेशन को और यूएसए के बारे में सुनने के लिए तैयार हो जाओ। एनर्जी आ गई है मेरे अंदर अपने बच्चों का रिस्पॉन्स देख के, जिस जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है प्लीज लाइक कर दो। अरे स्लाइड्स खत्म हो गई, पर फ्रेंड्स स्लाइड्स खत्म होने से क्या होता है, आप लोगों का एंथुजियाज्म खत्म नहीं हुआ और मेरी नॉलेज खत्म नहीं हुई भगवान की दुआ से, तो अभी तो क्लास बाकी है, अभी तो पार्टी शुरू हुई है। वंश मेहता इज ज्वाइंट, गुड मॉर्निंग सर, सॉरी फॉर लेट, आई वॉज वॉचिंग योर टुमारोज वीडियो। हाई वंश, सो गुड टू सी न्यू स्टूडेंट्स ज्वाइनिंग। वंश प्लीज मेरे साथ टेलीग्राम के ऊपर जुड़ जाओ, ये लिखना है टेलीग्राम के ऊपर, एक सेकेंड बस बता देता हूँ, t.me और ये वाला स्लैश डाल देना, उसके बाद पता है क्या लिखना है, मैं आपको कॉमेंट करके लिख देता हूँ क्या लिखना है, जस्ट मेक श्योर ये पूरा इकट्ठा लिख दो एंड यू विल ज्वाइन माई टेलीग्राम ग्रुप, राइट। ठीक है जी, सुनो फ्रेंड्स यूएसए की खबरें सुनो, जल्दी से सुनो मेरे साथ, यूएसए का डाइसेक्शन करते हैं। जैसे मैंने आप लोगों को नो योर नेबर बताया था ना फ्रेंड्स, ए टू जेड सब कुछ पढ़ा दिया था मैंने आपको, ए टू जेड सब कुछ पढ़ा देता हूं एक कंट्री के बारे में। आज फ्रेंड्स यूएसए की बारी आई है और मेरे को लगता है इस मौके को आप लोगों को मौके पे चौका मारना चाहिए। सारा का सारा नोट कर लो मेरे साथ और सुनते जाओ। सबसे पहले फ्रेंड शुरुआत करते हैं, कैपिटल क्या है यूएसए की, नोट करते जाएंगे मेरे फ्रेंड्स, मेरे को पता है कि क्या चीज आपसे पूछनी है क्या नहीं पूछनी, ये सिर्फ आप नोट करते जाओ, रेडी रेकनर की तरह आपका बन जाएगा। वॉशिंगटन डीसी की कैपिटल है फ्रेंड्स। उसके बाद इंपॉर्टेंट बात, प्रेसिडेंट कौन है, कौन से नंबर के हैं, 46th है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बाइडेन है, कौन है जो बाइडेन। वाइस प्रेसिडेंट कौन है, 49th नंबर की वाइस प्रेसिडेंट बनी है, फर्स्ट फीमेल वाइस प्रेसिडेंट है यूएसए की, अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट है, फर्स्ट अफ्रीकन अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट है, तीन तीन ख्यातियां इनके साथ हैं जुड़ी हुई। इनका नाम है फ्रेंड्स कमला हैरिस, नोटेड। एक सेकंड पढ़ लेते हैं, वंश मेहता कह रहे हैं गुड मॉर्निंग सर, सॉरी फॉर लेट, आई वॉज वॉचिंग योर टुमोरोज वीडियो। तो मामा हंस के पूछ रही है टुमोरो या यस्टरडे, और उसी हंसी वाली स्पिरिट में ही वंश पूछ आंसर कर रहे हैं कि मैं टाइम मशीन से वापस आया हूँ। बहुत बढ़िया फ्रेंड्स, इसी लाइट हार्टेड स्पिरिट के अंदर लेनी चाहिए सारी बातें, और क्योंकि हम एक फैमिली है ना, आपस में प्यार से रहा करो सारे, यार मेरी एक हम्बल रिक्वेस्ट है, हम एक फैमिली मेंबर की तरह तैयारी करते हैं और यहीं पर ही तैयारी हो जाएगी। अभी बता देता हूँ यार महेश, अभी बता देता हूँ, फ्लो मत तोड़ो यार बीच के अंदर, सुनते जाओ। वाइस प्रेसिडेंट बनी है कमला हैरिस, इनकी जो मम्मी है ये तमिलनाडु के एक गांव से हैं, और इस तमिलनाडु का गांव पूछ लिया जाएगा आप सबसे, ठुल्ला ठुल्ला सैंड्रा पुरम, तमिलनाडु में ठुल्ला सैंड्रा पुरम, प्लीज देख लीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स यूएसए की और क्या इंपॉर्टेंट चीज है, यहां पर चीफ इंटेलिजेंस ऑफिसर हैं इनकी आर्मी के, नोट कीजिए कौन है ये, मेरे को बताइए, आप लोगों से पूछ रहा हूं। उसके बाद फ्रेंड्स इनका जो नासा है, मैंने कल ही अपनी क्लास में पढ़ाया, नासा के 14th एडमिनिस्ट्रेटर नियुक्त हुए हैं, कौन है ये 14th एडमिनिस्ट्रेटर, कौन है नासा के, मैंने आपको बताया था यूएसए के एक प्रेसिडेंट थे बिल गेट्स, और एक साउथ अफ्रीका के लीडर थे नेल्सन मंडेला, तो बिल गेट्स और नेल्सन मंडेला को अगर इकट्ठा जोड़ दें हम, बिल गेट्स और नेल्सन मंडेला को इकट्ठा जोड़ दें, तो इनके लेटेस्ट नासा के एडमिनिस्ट्रेटर का नाम बन जाता है। इनका नाम है फ्रेंड्स क्या, बिल नेल्सन, बिल नेल्सन। सीआईओ कौन है फ्रेंड्स,
प्लीज जल्दी से बताइए, चीफ इंटेलिजेंस ऑफिसर यूएस आर्मी के कौन है? देखिए फ्रेंड्स कौन है, इनका नाम है राज अय्यर जी। यहां तक ऑल क्लियर? आगे डिसेक्शन करें, अगली स्लाइड पे चलूं फ्रेंड्स, अगली स्लाइड्स पे चलें। फ्रेंड्स लाइक कर देना प्लीज, उसी से ही जोश आता है, उसी से ही मजा आता है क्लास के अंदर। वंश ने राज अय्यर लिख दिया, वेरी वेरी गुड। स्नेह ने लिख दिया है, सिद्धेश ने। चलिए इस स्लाइड पे चलते हैं। यूएसए के अंदर सर्जन जनरल किनको नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स? ये भी एक इंडियन ओरिजिन के हैं। सर्जन जनरल कौन है यूएसए के? प्रेसिडेंट करते हैं। देखो अभी अभी बने हैं ना जो बाइडेन, तो हर पोजीशन चेंज हो रही है, हर पोजीशन पे ये लोग नए कुछ कर रहे हैं। तो कौन है सर्जन जनरल, प्लीज नोटेड डाउन, शॉर्ट में लिख रहा हूं फ्रेंड्स, विवेक मूर्ति है इनका नाम। कौन सी मूर्ति? विवेक मूर्ति। क्लियर? प्राची जा कह रही है वेट। चलो यार प्राची के लिए दोबारा से मैंने स्लाइड कर दी, मैंने कमेंट पढ़ा नहीं था। प्राची जा कह रही है वेट। वंश आप कौन सी सिटी से हैं और कौन सी क्लास में हैं मेरे दोस्त, प्लीज बता दीजिए यार, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। प्राची प्लीज जल्दी से बता दो, आपको क्लियर है? मैंने आपके लिए स्लाइड करी हुई है वापस, प्लीज आपकी वेट कर रहा हूं मैं। प्राची की वेट हो रही है, जल्दी बता दो सर, कंप्लीटेड। चलिए अर्जन है विवेक मूर्ति, नोट कर लिया फ्रेंड्स। नासा की एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ कौन बताएगा मेरे को? एक्टिंग चीफ ऑफ स्टाफ कौन बताएगा मेरा स्टूडेंट मेरे को? क्लास 12th से हैं, कोटा के अंदर रहते हैं ये, राजस्थान। हाय कोटा से मेरे दोस्त, चंबल नदी बहती है आपके वहां पर, कैसे हो वंश? देखो फ्रेंड्स इसका आंसर है भाव्या लाल, ये एक इंजीनियर हैं और ये इस इंपॉर्टेंट पोस्ट पे हैं। अच्छा अब अगली चीज, एंटी करप्शन अवार्ड दिया है यूएसए ने, यूएसए ने ना एंटी करप्शन अवार्ड दिया है, तो कई सारे लोगों को दिया, उनमें से एक इंडियन भी है, इनका क्या नाम है? एंटी करप्शन अवार्ड बाय यूएसए इसने दिया, यूएसए की एक ऑर्गेनाइजेशन ने दिया है। इनका नाम नोट कीजिए, अंजलि भारद्वाज। अंजलि भारद्वाज जी को मिला है ये, आई होप सबको पता होगा ये। उसके बाद यूएसए, यूएसए के अंदर यूएसए एंड कनाडा का नेचुरल बॉर्डर बनाती है एक रिवर। आई वांट द आंसर फ्रॉम ऑल ऑफ यू, मैं नहीं बताऊंगा। यूएसए एंड मेक्सिको के बीच में एक वॉल बननी थी, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था, बट अब जो बाइडेन ने कहा है ये वॉल नहीं बनेगी, बट यूएसए एंड मेक्सिको के बीच में भी एक नेचुरल बॉर्डर बनाती है रिवर। कौन बताएगा इसका नाम मेरे को? आप लोगों से चाहिए ये नाम मेरे को। देखते हैं आंसर्स आ रहे हैं धीरे धीरे, स्टूडेंट्स अभी तक आंसर नहीं कर रहे हैं, मजा नहीं आ रहा मेरे को इसका मतलब। स्टूडेंट्स प्लीज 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 मेरे दोस्तों बताओ आंसर, बता दीजिए, बड़ी कर देता हूं थोड़ी सी। यूएसए एंड कनाडा, यूएसए एंड कनाडा के बीच में एंड यूएसए एंड मेक्सिको के बीच के अंदर कौन सी दो रिवर्स हैं जो कि नेचुरल बॉर्डर बनाती हैं फ्रेंड्स? नोट कीजिए, सेंट लॉरेंस, यूएसए एंड कनाडा के बीच में कौन सी? सेंट लॉरेंस। और यूएसए एंड मेक्सिको के बीच के अंदर है रियो ग्रांडे। रियो ग्रांडे। किस किस को यहां तक क्लियर है? बिल्कुल क्लियर कट है, प्लीज एक बार बता दीजिए।
उमामा ने सही जवाब दिया है, बाकी बच्चों ने नहीं दिया आंसर। राहुल को पता था सर ये रिवर क्या है, मेरे दोस्त मेरी सारी क्लासेस देखो तभी आपको इन रीकैप्स का, तभी मेरी क्लासेस का मजा आएगा आपको। ठीक है, अब ये दो नदियां का नाम लिखा है मैंने, मिसिसिपी एंड मिसूरी, इनका जो डेल्टा है ना फ्रेंड्स, ये डेल्टा बर्ड फुट डेल्टा की शेप में बनता है। कैसा डेल्टा है ये? बर्ड का जो फुट होता है ना वैसा वाला डेल्टा है, इस वजह से ये इंपॉर्टेंट डेल्टा है पूरे वर्ल्ड के अंदर। बर्ड का फुट का डेल्टा कैसा बनता है फ्रेंड्स? चिड़िया का ऐसा सा पैर होता है ना, ऐसा डेल्टा बनता है, इसको कहते हैं बर्ड फुट डेल्टा। आई होप सबको क्लियर हो गया हो बर्ड फुट डेल्टा क्या बता रहा हूं मैं, प्लीज एक बार बता दीजिए। ये स्लाइड होगी नंबर वन, यूएसए के बारे में नंबर वन ये स्लाइड होगी, नंबर टू होगी ये स्लाइड, कई कुछ बता चुका हूं इसके अंदर ऑलरेडी। आई होप सबको याद हो गया होगा, आई होप सबको याद हो गया होगा फ्रेंड्स। अब बताओ मेरे को और जानना है यूएसए के बारे में या फिर यहां पर खत्म करूं लेसन? मेरे पास तो बहुत सारी बातें हैं यूएसए के बारे में जो कि इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए, बट आपकी मर्जी चाहिए मेरे को। अगर आप सुनना चाहते हो, अगर आप सीखना चाहते हो, अगर आप जानना चाहते हो, तो फ्रेंड्स मैं कौन होता हूं ना बताने वाला, बट अगर आपका मूड नहीं है, आप क्लैट के पेपर में टॉप पे नहीं आना चाहते, तो फ्रेंड्स रुक जाते हैं, कोई बात नहीं। मैंने तो क्लैट क्रैक करके टॉप की एनएलयू से पढ़ाई कर ली है, मेरे पास तो डिग्री है, मैं तो एक वकील हूं। आपकी मर्जी है, लिख के बताइए यूएसए या फिर क्लास एंड, देखते हैं मेजोरिटी जो कहेगी वो करेंगे। देखते हैं कौन बच्चा क्या कह रहा है, आप लोगों की डिमांड चलेगी फ्रेंड्स। यहां पर उमामा कह रही है, हंजी प्राची कह रही है और बताओ सर, राहुल कंटिन्यू कहने को कर रहे हैं, सिद्धेश कह रहे हैं यस सर मोर इन्फो अबाउट, महेश भी कह रहे हैं, प्राची कह रही है प्लीज सर कंटिन्यू। एफएफजी, एफएफजी आपका नाम क्या है? एफएफजी क्या आपका नाम ज्योति है सर? और पढ़ाना है, और पढ़ना है, बहुत बढ़िया और बढ़िया। एफ एफ जी भी कह रही है यूएसए और पढ़ा दो। तो फ्रेंड्स ये स्लाइड नोट कर ली वन, ये स्लाइड नोट कर ली आपने टू, और अब आ जाओ फ्रेंड्स स्लाइड एक और ढूंढते हैं, कोई खाली मिल जाए। ये होगी स्लाइड नंबर थ्री, या फिर वहीं पर ही बना देता हूं, इसे मिटा देता हूं, एक सेकेंड, जस्ट वन मोर सेकेंड, एक सेकेंड लगेगा फ्रेंड्स। मेरे स्टूडेंट्स पढ़ना चाहें और मैं ना पढ़ाऊं ऐसा हो नहीं सकता। सुनील शेट्टी की आवाज के अंदर ये डायलॉग बोल के एक बारी अपने मन में रीप्ले कर लेना और थोड़ा सा हंस लो, लाइट कर लो माहौल को, और यूएसए के बारे में और जानने के लिए, सुनने के लिए तैयार हो जाओ फ्रेंड्स। नॉलेज अनलिमिटेड है और बताना शुरू कर रहा हूं मैं। ज्योति कौन से शहर से हो? ज्योति आप टेलीग्राम पे जुड़ो ना यार मेरे ग्रुप के अंदर, सो दैट आई कैन गाइड यू बेटर। देखो फ्रेंड्स आगे का सुनो, आगे का सुनो, थर्ड स्लाइड शुरू कर रहे हैं अब हम यूएसए की। यूएसए के अंदर ग्रासलैंड्स हैं, आप सबको पता है ग्रासलैंड्स हैं, इन ग्रासलैंड्स का क्या नाम है? यूएसए के अंदर, वेस्टर्न यूएसए के अंदर माउंटेन्स हैं, बहुत रॉकीज कहते हैं इन्हें फ्रेंड्स। कौन से? रॉकी माउंटेन्स, रॉकीज। राहुल कह रहे हैं आई लव यू योर क्लासेस और थैंक यू कह रहे हैं। राहुल ये म्यूचुअल फीलिंग है मेरे दोस्त, जितना आप लोग मेरे को प्यार करते हो उससे कहीं ज्यादा मैं अपने स्टूडेंट्स के लिए सबसे पहले तो ईश्वर से शुक्र गुजार हूं कि मेरे को इतने ब्राइट, इतने प्यारे, इतने लविंग स्टूडेंट्स मिले हैं, और साथ ही साथ मैं भी आपसे उतना ही प्यार करता हूं मेरे दोस्त। पैंपस इसका नहीं है आंसर, ठीक प्राची झा, प्लीज नोट कर लीजिए, इसका आंसर है परेरीज, परे रीज, और इसको वीट बास्केट ऑफ द वर्ल्ड भी कहते हैं क्योंकि यहां पर वीट बहुत ज्यादा, बड़े बड़े ग्रासलैंड्स हैं, वीट उगाया जाता है। रॉकीज, रॉकी माउंटेन रेंज है फ्रेंड्स यहां पर, प्लीज नोट करिए, रॉकी माउंटेन रेंज है। अब आपको मैं बताता हूं, फीफा फुटबॉल के ऊपर आ जाते हैं फ्रेंड्स। फीफा 2022 का तो होना है कतर में, बट फ्रेंड्स यूएसए में कौन से साल में होना है? 2026 में ये होगा यूएसए में, कनाडा में, और कहां पर? मेक्सिको में।
2026 में होएगा, यूएसए कनाडा और मेक्सिको के अंदर। कलर ले आते हैं थोड़ा सा स्लाइड्स के अंदर। फ्रेंड्स अगर फीफा की बात हो रही है तो ओलंपिक्स पीछे थोड़ी ना रह सकते हैं, ओलंपिक्स की बात कर लेते हैं। ओलंपिक्स कहां पर होने हैं, क्या होने हैं? फ्रेंड्स 2021 के तो होने हैं टोक्यो में, 32nd ओलंपिक्स हैं। 2024 के होंगे पेरिस में, बट 2024 के बाद अगले जो होंगे 2028 के, ये कौन बताएगा मेरे को कहां होने हैं? सब कुछ पढ़ा चुका हूं फ्रेंड्स, मेरे दोस्तों सब कुछ पढ़ा चुका हूं। आज बस यूएसए का एक रीकैप कर रहा हूं ताकि आप लोगों को एक जगह पर यूएसए की सारी इंफॉर्मेशन मिल जाए। मेरे सभी दोस्तों के बेनिफिट के लिए कर रहा हूं ये। आई होप आपको ये एफर्ट मेरा अच्छा लग रहा है। सी फ्रेंड्स आई डोंट हैव एनी नोट्स, आई एम नॉट प्रिपेयर्ड फॉर दिस। ये एकदम स्पर ऑफ द मोमेंट पे है लेक्चर, आपकी पॉपुलर डिमांड के ऊपर। जैसा आपने कहा वैसा मैंने डिलीवर करने का सोच लिया। आई होप आप सबको ये इनिशिएटिव अच्छा लग रहा होगा और लाइक का बटन प्लीज दबा दीजिए साथ के साथ ही। जिस जिस बच्चे ने अभी भी लाइक नहीं किया, एक हम्बल रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, या तो आप बहुत ज्यादा नाराज हो जिंदगी से, या फिर फ्रेंड्स आपको पता नहीं है इस फीचर के बारे में। फ्री ऑफ कॉस्ट है, प्लीज लाइक कर दीजिए मेरे दोस्त। फ्रेंड्स नोट कीजिए, सिटी ऑफ एंजल्स कहते हैं, हॉलीवुड है यहां पर, लॉस एंजलिस। लॉस एंजलिस के अंदर होंगे ओलंपिक्स 2028 के। ये होगी थर्ड स्लाइड हमारी। आप सोचोगे खत्म हो गया, बट फ्रेंड्स की करें, पेट्रोल खत्म ही नहीं होता। एक एड थी ना छोटे से सरदार जी, उसके अंदर ऐसे बोलते थे। तो फ्रेंड्स चौथी स्लाइड देखो, अब चौथी स्लाइड नोट करनी शुरू करो। मैंने आपको पांच इंपॉर्टेंट लेक्स के बारे में पढ़ाया है, फाइव ग्रेट लेक्स। ये यूएसए और कनाडा के बॉर्डर के पास है। फाइव ग्रेट लेक्स कहां पर हैं? यूएसए एंड कनाडा के बॉर्डर पे। और इसको याद करने की टेक्निक थी होम्स, घरों से याद करेंगे हम इसे, HOMES। नाम क्या क्या है फ्रेंड्स, कौन बताएगा? मेरा फ्रेंड एच से है फ्रेंड्स लेक ह्यूरॉन, ओ से है लेक ऑन्टेरियो, एम से है लेक मिशिगन। मिशिगन के किनारे पे मशहूर शहर, यूएसए का सेकेंड लार्जेस्ट सिटी कौन सा फ्रेंड्स? शिकागो। लेक मिशिगन के किनारे पे है, और मिशिगन नाम की एक स्टेट भी है जहां पर डेट्रॉइट है, जिसको ऑटोमोबाइल कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड कहते हैं। वहां पर शेवरोले, फोर्ड, ये सारी मेजर ऑटो मेकर कंपनीज हैं डेट्रॉइट में। यहां तक समझ आ रहा है फ्रेंड सबको? ई से कौन सी लेक है? ई से फ्रेंड्स है ईरी, और एस से है फ्रेंड्स सुपीरियर। सुपीरियर। अब इन पांचों लेक्स की खास बात क्या है? ये सारी की सारी फ्रेश वाटर लेक्स हैं। ये सॉल्टी नहीं है, ये ब्रैकिश वाटर नहीं है, ये सारी की सारी फ्रेश वाटर लेक्स हैं। आप लोगों ने बताया नहीं आपको मेरा इनिशिएटिव कैसा लगा। कोई स्क्रिप्ट नहीं है, कोई नोट्स तैयार नहीं है, कोई प्रेपरेशन नहीं है, बट पॉपुलर डिमांड के ऊपर आपने कहा तो मैंने क्लास एक्सटेंड कर दी है। यूएसए की चौथी स्लाइड बता रहा हूं आपको इस टाइम पे। अब इंपॉर्टेंट बात नोट करेंगे इससे आगे, और अभी तक मेरे को कमेंट में बताया नहीं किसी मेरे दोस्त ने, किसी ने भी नहीं बताया, अभी भी नहीं, मैं वेट कर रहा हूं। सुपीरियर लेक फ्रेंड्स वर्ल्ड की यूएसए की नहीं, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है सुपीरियर। क्या आप लोगों को ये पता थी बात? अगर नहीं पता थी तो प्लीज नोट कर लीजिए, पता थी तो बहुत बढ़िया बात है। यस कह रहे हैं वंश, और उमामा दे रही हैं ये वाला निशान। आयुष जैन जुड़ चुके हैं। आयुष हाय, हाउ आर यू मेरे दोस्त, कैसे हो, कौन से शहर से जुड़ रहे हो? क्या आप आयुष जैन, क्या आप गुजरात या राजस्थान से कहीं से थे? प्लीज शहर का नाम बता दो, क्लास का नाम बता दो। नाइल क्यों बता रहे हो मेरे दोस्त? नाइल कहां से आ गई? लेक की बात हो रही है। नील नदी तो वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट रिवर है, अफ्रीका से बहती है। ब्लू नाइल और व्हाइट नाइल के मिलने से बनती है। ओके आयुष जैन नागपुर से है। नागपुर में तो फ्रेंड्स लॉकडाउन लगा हुआ है, 12th में है, पीसीएम है,
आयुष प्लीज एक बार ही जल्दी से, टेलीग्राम ग्रुप है मेरा अनअकैडमी निकलाइव, उसके ऊपर मेक श्योर दैट यू डू ज्वाइन मी, दैट यू डू ज्वाइन मी। सुनिए फ्रेंड्स आगे, होम्स मैंने आपको पढ़ा दिया, ह्यूरॉन, ऑन्टारियो, मिशिगन, ईरी और सुपीरियर, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक, इंडिया की लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक मैंने आपको आज ही पढ़ाई है, वूलर, WULAR, वूलर लेक। फ्रेंड्स आज का मैंने अभी तक शेड्यूल आपके लिए नहीं डाला, आज कोई स्पेशल क्लास नहीं होगी, प्लीज नोटेड डाउन, आज के लिए बस दो ही क्लासेस हैं, बट इस वाली क्लास को मैंने एक तरीके का मेगा क्लास बना दिया है। 4 PM पे है सेकेंड क्लास, 4 PM to 4:45 डेली करेंट अफेयर्स करेंगे इसके अंदर फ्रेंड्स, डेली करेंट अफेयर्स करेंगे, और कहां पर होगी ये, यूट्यूब पे होगी, तो प्लीज जुड़ना इस वाली क्लास के अंदर भी जरूर याद से। प्राची कह रही है ऑलवेज लाइक योर वीडियोस और दो हार्ट बनाए हैं सर, सर कभी घेवर खाया है, जोधपुर LLB, रवि राज, हाँ मेरे दोस्त, इंडिया का रहने वाला हूँ, भारतीय हूँ, और घेवर तो यार बहुत ज्यादा मशहूर है, बारिशों के अंदर होता है, हालांकि अगर आप जोधपुर का पूछ रहे हो तो जोधपुर के अंदर मैंने कचौड़ियां बहुत खाई हैं, मावा कचौड़ी होती है आपकी, एक मीठी कचौड़ी वो खाई है बहुत ज्यादा। सर मिहुका कहाँ है आज, मेरे को नहीं आइडिया मेरे दोस्त, पिस्टल शूटर हैं वो, इस टाइम पे पेपर देने गई होंगी, इंदौर की रहने वाली हैं, पिस्टल शूटर, ठीक है। अब आगे नोट करेंगे फ्रेंड्स, थोड़ी सी और बात बता देता हूं आप सबको, USA के अंदर ना फ्रेंड्स जो इंडियंस हैं इंपॉर्टेंट कौन कौन से हैं, डॉक्टर विवेक मूर्ति आपको बता दिया, कमला हैरिस आपको बता दिया, राज अय्यर आपको बता दिया, अंजलि भारद्वाज आपको बता दिया, भाव्या लाल आपको बता दिया, बट फ्रेंड्स ये वाले नाम नहीं आपको बताए अभी तक, अरविंद कृष्णा, कौन से कृष्णा, अरविंद कृष्णा, ये IBM कंट्री कंपनी के हेड है, IBM कंपनी के हेड है फ्रेंड्स ये। उसके बाद अगला देखिए फ्रेंड्स, गूगल के जो हेड हैं ये भी इंडियन है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, कौन है ये, सुंदर पिचाई, नेक्स्ट देखिए फ्रेंड्स, माइक्रोसॉफ्ट, सत्या नडेला, नोटेड, किस किस बच्चे ने नोट कर लिया यहां तक, फ्रेंड्स ये हो गई हैं 4-5 स्लाइड्स, चाहो तो और भी बता सकता हूं आपको, बट फ्रेंड्स वो बहुत स्ट्रेच करने वाली बात हो जाएगी, इसलिए उसको अगली क्लास के लिए बचा लेते हैं, थोड़े से फिगर्स और हैं और बातें भी हैं, बट प्लीज अभी आपसे इजाजत चाहिए फ्रेंड्स। आई होप आप सबको ये इम्प्रॉम्प्टू क्लास अच्छी लगी होगी, मैंने क्लास काफी एक्सटेंड कर दी, 40 मिनट्स की जगह 1 घंटे 10 मिनट तक खींच दी है क्लास पूरी की पूरी, आप लोगों की डिमांड पे। नेक्स्ट क्लास में करा दूंगा मेरे दोस्तों, 4 बजे क्लास है, आई एम ग्लैड कि आप लोगों को अच्छी लगी क्लास, और आपके लाइक्स देख के मेरे को समझ आ रहा है कि आपको मजा आया है, आपके लाइक्स देख के मेरे को समझ आ रहा है कि आप सबको मजा आया है इस क्लास के अंदर। फ्रेंड्स मेरा रेफरल कोड याद रखिए, NIKLIVE, प्लीज मेक श्योर दैट यू यूज दिस रेफरल कोड टू गेट प्लस सब्सक्रिप्शन स्ट्रेट अवे 10% ऑफ, चाहे आप बोर्ड्स की प्लस सब्सक्रिप्शन लो, चाहे क्लैट की लो, चाहे UPSC सिविल सर्विसेज की लो, फ्रेंड्स ये कोड वैलिड है, 10% आपको ऑफ दिलाएगा, दिस इज द राइट टाइम टू टेक प्लस सब्सक्रिप्शन, ट्रस्ट मी फ्रेंड्स, सारे कंपोनेंट्स तैयार करने हैं, प्लस की सब्सक्रिप्शन करवाएगी, इंग्लिश से लेकर क्वांटिटेटिव टेक्निक्स तक, GK वगैरह सब कुछ होएगा, साथ ही साथ मेरी फ्री की स्पेशल क्लासेस देख लिया कीजिए, उसके अंदर यही कोड यूज होता है फ्रेंड्स। डू सब्सक्राइब टू माई चैनल अनअकैडमी लॉ, प्रेस द बेल आइकन एंड मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ जाइए, अनअकैडमी निकलाइव, अनअकैडमी लॉ, दो टेलीग्राम के चैनल्स हैं हमारे, प्लीज दोनों पे जुड़ जाइए, एंड फील फ्री टू गेट इन टच विद मी
इफ यू हैव द स्लाइटेस्ट ऑफ डाउट रिगार्डिंग क्लैट प्रेपरेशन आई एम ऑलवेज विलिंग टू हेल्प माई स्टूडेंट्स आई एम ऑलवेज विलिंग टू गो द एक्स्ट्रा माइल टू हेल्प माई स्टूडेंट्स और आई वुड ट्राई माई बेस्ट टू हेल्प यू आउट एंड गाइड यू टू द बेस्ट ऑफ माई एबिलिटीज फ्रेंड्स दिस इज मी निखिल कत्याल योर फ्रेंड educator and mentor signing off from the city beautiful Chandigarh with the promise that I'll be back at 4 p.m. sharp in the evening on YouTube with another important relevant and informative lecture thank you so much for loving me the way you all do and for loving my teaching jis tarike se aap karte hain bye bye friends see you soon bye bye take care